तो ये इसके अलार्म्स हैं। यहाँ से हम चेक करेंगे कि टोटल इसमें कितने फॉल्ट्स हैं। ये हमारे सामने आ गए। टेक्निकल फेलियर 316 ब्लोअर फेलियर, दूसरा है टेक्निकल फेलियर 324 बैटरी फॉल्टी, तीसरा है टेक्निकल फेलियर 320 बैटरी फॉल्टी, नो बैटरी ऑपरेशन पॉसिबल, डू नॉट डिस्कनेक्ट मेंस पावर सप्लाई। ये तब आता है जब आपकी बैटरी कम्प्लीटली डेड होती है, ये वाला फॉल्ट। ठीक है, जब बैटरी न्यू डल जाएगी तो ये फॉल्ट ऑटोमेटिकली से रिमूव हो जाएगा। लेकिन एक्चुअल जो टेक्निकल फॉल्ट आपके हैं वो ये दो हैं, एक ब्लोअर फेलियर है, ठीक है, और दूसरा टेक्निकल बैटरी इसके ख़राब है दोनों। इसमें दो बैटरी पैक लगते हैं, तो ये दोनों ख़राब हैं। इसके अलावा भी आप अगर मज़ीद इसमें कोई फॉल्ट देखने होते हैं तो यहाँ से हम इसको ये यहाँ